अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, होप सो यू आर डूइंग वेल। तो जी आज की वीडियो में मैंने बनाई है चिकन कढ़ाई, वो भी मेरे स्टाइल में, जिसके लिए मैंने किसी भी इंग्रेडिएंट्स को पहले से रेडी करके नहीं था रखा, मैं साथ साथ डाल रही थी। और ये आज की वीडियो में कोई मतलब प्रोफेशनलिज्म होगा ही नहीं। मतलब जैसे आमतौर पे हम घर में कुकिंग करते हैं, मैं वैसे कढ़ाई बना रही थी। मैं कहा चलो इसकी वीडियो भी बना लेते हैं, और कैमरे का एंगल भी थोड़ा सा ख़राब था तो बर्दाश्त कर लीजिएगा। तो जी इसको बनाने के लिए यहाँ पर सबसे पहले मैंने आधे से पौना कप ऑयल डाला है, और इसके अंदर मैंने दो बड़े प्याज लेकर उसको ब्रिक कट करके वो डाल लिया है। और उसको मैं तकरीबन कह सकते हैं कैरमलाइज ही करूँगी, मतलब ना बहुत ज़्यादा डार्क ब्राउन करूँगी ना बहुत लाइट कलर रखूँगी। तो इसको हम लोग ब्राउन कर लेंगे। जब ये ब्राउन आहिस्ता आहिस्ता होने लग जाएगा तो हमने जब मतलब अगर ये रंग पकड़ना शुरू होगा तो हमने फ़ौरन इसके अंदर लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देना है। इसको हमने मज़ीद रंग नहीं पकड़ने देना, क्योंकि जब लहसुन अदरक डालेंगे तो उसके साथ भी ये ज़्यादा मतलब इसका कलर डार्क होता जाएगा। फिर हम चिकन डालेंगे तो उसके साथ भी ये थोड़ा थोड़ा कलर इसका डार्क होता जाएगा। लहसुन अदरक यहाँ पर मेरा प्याज थोड़ा थोड़ा कलर पकड़ने लग गया था। अभी बीच में से कई हैं जो वाइट हैं। मैंने इसके अंदर लहसुन अदरक का पेस्ट डाल दिया है। ऑलमोस्ट 1 टेबल स्पून जो है ना मेरे पास 1 से 1.5 टेबल स्पून लहसुन का था, और हाफ़ टेबल स्पून अदरक का पेस्ट था। और जब तकरीबन 1 से 1.5 मिनट मैंने बस इसको भूना था, और मैंने इसके अंदर चिकन डाल दिया था। चिकन डाल के हमने अपना फ्लेम हाई कर लेना है, और इसको हाई फ्लेम पे हमने भूनना है तब तक जब तक हम लोग जो है ना जब तक इसका कलर, चिकन का कलर ना चेंज हो जाए। ब्राउन हो जाएगा इसका कलर, और ये थोड़ा थोड़ा मतलब 50% पक भी जाएगा। अच्छा जी, जब हमने चिकन डालना है, ये मतलब पॉइंट नोट का है कि जब हमने चिकन डालना है, चिकन डालने के बाद जो सारा प्रोसेस होगा हमने विदिन 45 मिनट्स करना है। अगर हम 45 मिनट से ज़्यादा टाइम लगाएंगे तो क्या होगा, हमारा चिकन बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा। 45 मिनट्स में भी हमारा चिकन बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा। तो 45 मिनट्स के अंडर अंडर हमने जो है ना इसको चिकन के साथ सारा प्रोसेस करके हमने अपनी कढ़ाई तैयार करनी है। यहाँ पर मैंने चिकन के साथ तकरीबन 3/4 टेबल स्पून जो है ना सॉल्ट ऐड कर लिया था। आप टेस्ट के हिसाब से ऐड कर लीजिएगा। और अब मैं इसको भून लूँगी। देखें काफ़ी हद तक चिकन ने जो है ना कलर चेंज कर लिया है। तो ऑलमोस्ट 5 से 10 मिनट के बाद मैं इसके अंदर टमाटर ऐड कर दूँगी। जब हम लोगों की 10 मिनट भुनाई हो जाएगी, इसके अंदर हम टमाटर ऐड कर देंगे। टमाटर मैंने 2 बड़े साइज़ के लिए थे। प्याज भी मेरे पास 2 बड़े साइज़ के ही थे, ठीक है ना। बहुत छोटा साइज़ था ना बहुत बड़ा साइज़ था। अगर आपके पास छोटे हैं तो आप 3 ले लेंगे प्याज, अगर आपके पास बड़े हैं तो आप 2 प्याज लेके उसको कट कर लेंगे। टमाटर भी सेम रेशो, जितनी हमारे पास प्याज होंगे उतना ही हमने इसके अंदर टमाटर ऐड करने हैं। यहाँ पर जी टमाटर के साथ मैंने थोड़ा सा पानी डाल के इसको कवर करके रख दिया था 5 मिनट्स के लिए। 5 मिनट्स में ये बहुत सॉफ्ट हो गए थे। तो अब मैं क्या करूँगी, अब मैं कोशिश करूँगी कि चिकन को बहुत कम हिलाऊं, और टमाटरों का जो है ना जो नज़र आ रहे हैं उनको मैं साथ साथ जो है ना पीस लूँगी, भून लूँगी। आप चाहें तो आप टमाटर के छिलके उतार के भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन हमने घर में खाना होता है तो मैंने इसको जो है ना छिलकों के साथ ही ऐड कर देते हैं। यहाँ पर मैंने हाफ़ टी स्पून ब्लैक पेपर ऐड की थी, और 3/4 टीस्पून मैंने इसके अंदर रेड चिली पाउडर ऐड की थी। हाफ़ टी स्पून मैंने दरा मिर्च इसके अंदर ऐड की है सॉरी, और हाफ़ टी स्पून मैंने इसके अंदर ज़ीरा ऐड किया है। साथ ही साथ हमारे पास सूखा धनिया होगा। मैंने क्या किया था, मैंने सूखा धनिया जो था ना वो हाफ़ टी स्पून मैंने पिसा हुआ ले लिया था, और 3/4 टीस्पून मैंने जो है ना कूटा हुआ ले लिया था। मतलब बिल्कुल पाउडर ले लिया था और साथ कूटा हुआ ले लिया था। मुझे सूखा धनिया का टेस्ट ज़्यादा पसंद है तो मैं इसके अंदर ज़्यादा ऐड करती हूँ। आपको थोड़ा पसंद है तो आप इसके अंदर थोड़ा ऐड कर लेंगे। साथ मैंने बिल्कुल बिल्कुल 1/4 टीस्पून जो है ना इसके अंदर चाट मसाला ऐड किया था टेस्ट के लिए। और यहाँ पर मतलब हाफ़ टी स्पून से थोड़ी हमने इसके अंदर हल्दी ऐड कर दी है, और आप चाहें तो आप इसके अंदर कसूरी मेथी भी ऐड कर सकते हैं। मैंने नहीं थी कि अगर आप चाहते हैं तो इससे उसका टेस्ट मज़ीद इन्हांस हो जाएगा और मज़ीद टेस्टी हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पर मैंने सारे मसाले ऐड कर दिए थे। मसाले ऐड करने के बाद इसको भून लूँगी। ये ऑलमोस्ट 80% डन हो गया है हमारी कढ़ाई। तो अब आपने जो है ना अपना चिकन को बहुत देखभाल के हिलाना है, क्योंकि चिकन ऑलमोस्ट गल गया हुआ है था। मेरा चिकन जो था ना वो गल गया था, और मेरा चिकन बहुत ही ज़्यादा अच्छा गला था कि कहते हैं ना कि घर के मर्द कहते हैं कि हम हाथ लगाएं तो बोटी ऐसे हड्डी से लगा, और मेरा चिकन बिल्कुल वैसे गला था ये इस 45 मिनट्स के दरमियान, ठीक है। यहाँ पर हम लोग टमाटरों को पीस लेंगे। जो टमाटर नज़र आ रहे हैं उनको अच्छी तरह आपने पीस लेना है।
ना भी पीसेंगे तो खैर है, हमने घर में ही खाना है, हमने कौन सा किसी के आगे पेश करके उनसे पॉइंट्स लेने हैं। मुझे जो टमाटर मोटा लग रहा था मैं उसको साथ साथ पीस रही थी और बहुत कम मैं इसको हिला रही थी। यहाँ पर मेरे पास एक प्याली जो थी दही थी जिसको मैंने फेंट लिया था। अब मैंने वो दही इसके अंदर ऐड कर दिया है और इसको मैं 1 से 2 दफ़ा हिला के इसको मैं कवर करके रख दूँगी और बीच में 1 से 2 दफ़ा हिलाऊँगी तब तक जब तक हमारी दही है वो एवेपोरेट नहीं हो जाती, वो ड्राई नहीं हो जाती। तब उसके दरमियान में इसको जो है ना 1 से 2 दफ़ा मिक्स कर लूँगी। और जैसे ही हमारा जो दही है वो 20% रह जाएगा ना हमारी कढ़ाई के अंदर, तो फिर हम इसके अंदर एक मज़े की चीज़ ऐड करेंगे जो कि आपने पहले कभी नहीं देखी होगी, किसी ने जो है ना अपनी कढ़ाई में ऐड की होगी। ख़ास तौर पे ये जो मेरी रेसिपी है इसमें ऐड करना ज़रूरी है क्योंकि हम लोगों ने टमाटर भी डाले और हमने इसके अंदर दही भी ऐड किया। यहाँ पर मेरे पास जो है ना मैंने टेस्ट कर लिया था, मुझे नमक और मिर्च दोनों थोड़ी लग रही थी, तो मैंने इसके अंदर नमक भी मज़ीद ऐड किया और मिर्च के हिसाब से मैंने इसके अंदर हरी मिर्च ऐड कर दी थी और एक मैं लास्ट पे ऐड करूँगी। हरी मिर्च ऐड करके मैंने इसको मसाले के अंदर छुपाने की कोशिश की थी और इस पॉइंट पे जी हमारा ट्विस्ट जो है वो आता है। मैं इसके अंदर 1 कप जो है ना वो दूध ऐड करूँगी। वो क्यों? क्योंकि हमने टमाटर डाले थे, उससे भी हमारी कढ़ाई में खटास आ गई थी। उसके बाद हमने इसके अंदर दही ऐड किया था, उसके साथ भी हमारी जो कढ़ाई है ना उसके अंदर खटास आ गई थी। तो अब मैंने इसके अंदर दूध इसलिए ऐड किया है क्योंकि जो खटास आई है दूध उसको बहुत हद तक कम कर देगा और हमारा जो चिकन होगा वो मज़ीद जूसी हो जाएगा। यहाँ पर जी दूध डाल के मैंने इसको ज़्यादा नहीं पकाया। जब 50% दूध हमारा जो है ना वो कम हो गया था ना क्वांटिटी में, तो ये जी हमारी कढ़ाई जो है ना पक गई थी। आप जितना इसको रसमिसा करना चाहते हैं, जितनी इसकी ग्रेवी करना चाहते हैं वो आप पे डिपेंड करता है। मैंने इसके अंदर बहुत ज़्यादा ग्रेवी नहीं की या मैंने इसको बहुत ज़्यादा कम भी ग्रेवी नहीं रखी। तो ये हमारी कढ़ाई बन गई है। इसके अंदर अब हम गरम मसाला अपना ऐड कर लेंगे और ये हमारी बहुत ज़बरदस्त बहुत मज़े की कढ़ाई बनी है। आप एक दफ़ा ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मेरे कहने पे कीजिएगा और बना के फ़ीडबैक भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको आज की ये यूनिक रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा, कमेंट करके फ़ीडबैक भी बताइएगा और आपको ये रेसिपी कैसी लगी तो वो भी कमेंट में बताइएगा। चैनल को मस्ट सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन के बटन को भी दबाइएगा। जल्द मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।